मेरे दोस्त, इसकी सूरत पर ना जाएं बल्कि इसकी आवाज़ को सुने। इसकी आवाज़ में कितना दर्द है और दिल को लुभाने वाली आवाज़, और कितनी खूबसूरत अंदाज में, कितनी खूबसूरत आवाज़ में इस बंदे ने अजान को पढ़ा है। सुने इसकी आवाज़। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला